बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय चैनल। क्या हाल चाल है? उम्मीद है कि आप सब लोग ठीक होंगे। काफ़ी देर हो गई थी, पालक का जो है हमने अपनी मुर्गियों को नहीं दी थी खाने के लिए, तो अब हम आ गए हैं, इनको पालक देंगे। पहले सबसे तो पालक हमने नीचे गिरा चुके हैं, तो वो मेरे जो बच्चे निकले हैं वो निकल आए हैं, उन्होंने माशाल्लाह खाना पीना जो है वो स्टार्ट किया हुआ है। तो मैं इनको जो घर से बची हुई पत्ती थी वो भी लेके आया हूँ, वो भी इनको डाल दिया। और इसके बाद जो हमें इनको दाना वगैरह डाल के इनको बंद कर देंगे। तो माशाल्लाह आप देखें कि ये वाले जो बच्चे हैं ये भी निकले हुए हैं, वो भी माशाल्लाह बाहर आने के लिए तैयार हो गए हैं। कुंडी उठा दो। और माशाल्लाह ये भी बच्चे हैं जो अरे फाड़, ये इधर फाड़े, इधर फाड़ के इधर कर। और ये कुंडी बाहर निकाल दे पानी वाली, कुंडी जो है वो हम बाहर निकाल लेंगे पानी वाली, क्योंकि ये जो बच्चे हैं ये माशाल्लाह 10 इसके पास हैं, 7 इसके पास हैं। ये अब माशाल्लाह कुछ दिनों बाद बाहर आने लग पड़ेंगे। अब ये पालक का जो पीस है वो लेके गई है अपने बच्चों के लिए, और ये भी अब स्टार्ट हो गई अपने बच्चों के लिए केयरिंग करने। मुर्गियाँ जो अपने बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा केयरिंग और अच्छी हैं। मेरी जो है वो माशाल्लाह मुर्गियों की जो केयर है वो बहुत ज़्यादा अच्छी करती हैं। और जो मेरे चैनल पर नए हैं, मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। चूज़े माशाल्लाह मेरे जो हैं वो काफ़ी हेल्दी हैं और बहुत ज़्यादा अच्छे नज़र आ रहे हैं सेहत के लिहाज से। उनके सेहत के लिहाज के ये है कि इनको खुला छोड़ दें और ये भागे फिरें और खाएं पिएं और अच्छे रहेंगे। और अब चलते हैं, हम अंडे उठाते हैं, इनको दाना डालते हैं, बंद करते हैं, क्योंकि रोज़े का टाइम होने वाला है। रमज़ान में बस यही रूटीन होती है, आएँ खाएँ, इनको खिलाएं, खाएं नहीं, इनको खिलाएं और चले जाएं। क्योंकि आपको पता है रमज़ान में जो है टाइम बहुत शॉर्ट होता है मुर्गियों के लिए। तो वैसे भी मैं इनको अंदर ही बंद करके दाना वगैरह डाल जाता हूँ, लेकिन आज जो है हम इनको बंद करते हैं अंदर ही जल्दी, क्योंकि आज मैं ज़रा सा लेट आया हूँ। दाना पानी इनको मैं सुबह डाल जाता हूँ और अभी भी मैंने इनको दाना पानी डाल दिया। अब चलते हैं, इनको हम बंद करते हैं। ये दाना हमने दोनों में डाल लिया, अब चलते हैं हम अंदर। दाना वगैरह जो है हम अब अंदर रख देते हैं। आपको पता है मेरा जो अंदर है वो खूह ही है, समझ लें एक साहब का। तो अंडे वगैरह जो हैं वो भी उठाने हैं। माशाल्लाह ये टोकरी में भी अंडे पड़े हैं, उस टोकरी में भी अंडे पड़े हैं, तो अब ये उठा लेंगे हम। और ये हमने दाना इनको रख लिया और अंडे हम जो है इस बाउल में डाल लेंगे। तो अंडे उठाओ, दाना पानी डाल दिया, तो इनको भी दाना डाल दिया, इनको भी इधर दाना डाल दिया। अब ये खाते रहेंगे, ये इधर खाते रहेंगे। ये माशाल्लाह अब थोड़ा सा अभी डरते हैं, क्योंकि अभी ये पहले दिन के, आहिस्ता आहिस्ता ये भी ट्रेन हो जाएंगे। और ये तो ट्रेन हो चुके हैं, फुल दाना डालते जाएंगे, इनको माशाल्लाह भागना दौड़ना शुरू हो जाता है। इसका तीली बुझाती है। इसके बाद जी माचिस को जलाएंगे, इनको दोनों को आग लगाएंगे और मच्छर को भगाएंगे। और ये तो आपको पता लाजमी है कि मच्छर जो है वो बहुत ज़्यादा हो गया है। अब फूक मार के इनको जलाना पड़ेगा। एक तो जल गई है, एक रह गई है। ये जो मेरा प्लेयर है ना, ये थोड़ा सा नकम्मा है आग जलाने में। तो दूसरा जो इसका भाई है वो सही आग जला लेता है, लेकिन अब सही आग लग गई है। तो अब हम इनको एक को तोतों के लिए लगा देंगे इधर, एक को मुर्गियों के लिए लगा देंगे। मुर्गियों के लिए मैं ज़रा बड़ी लगाता हूँ, तोते जो हैं वो ज़रा फैंसी हैं। या आप आगे भी नोट कर सकते हैं कि तोतों के लिए यहाँ कितना कुछ लगा हुआ है पहले भी। और ये देखें, ये कितनी, ये सारी तोतों के लिए मैंने लगाई हुई हैं, और ये ऐसे धुआं निकलता है ताकि ये मच्छर से बच सकें। ये अंडे लिए उठा और इसको हमने रोटी दी, जो दी है वो डाल देसी घी की, ये अब खाती रहेगी। हम चलते हैं बाहर, और बाहर चल के अंडे जो इन्हें मांगे हैं उनको दे आते हैं और पैसे ले लेते हैं।